ईजी वे टू रीड इंग्लिश, यानी इंग्लिश को पढ़ने का बहुत ही आसान तरीका। यानी इंग्लिश की रीडिंग के लिए ये एक वीडियोस की सीरीज़ मैंने शुरू की हुई है, और ये बिगनर्स के लिए, यानी ऐसे तमाम स्टूडेंट्स या ऐसे तमाम लर्नर जिन्होंने अभी अभी इंग्लिश सीखना शुरू की है, उनके लिए ये इंतहाई मुफीद वीडियोस की सीरीज़ है। आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि इंग्लिश का लेटर W कौन सी साउंड देता है, यानी आवाज़ देता है, और उसकी साउंड उर्दू के किस हर्फ की साउंड यानी आवाज़ से मिलती जुलती है। इधर से हम W ले लें, उसकी कौन सी साउंड होती है, और इधर से हम उर्दू का कौन सा लफ्ज़ होगा जो बिल्कुल वही साउंड देगा जो W देता है। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी तो ज़रूर देख लीजिएगा। इंग्लिश रीडिंग के लिए पहले वाली वीडियोस बहुत ही मददगार हैं। वो कौन सी हैं? A से लेकर V तक कंप्लीट हो चुकी हैं, ज़रूर देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। W अगर किसी इंग्लिश वर्ड के बिल्कुल शुरू में आ जाए, स्टार्ट में आ जाए, यानी इंग्लिश का वर्ड स्टार्ट हो रहा है W से, तो ये उर्दू के हर्फ वाव की साउंड देता है। इसकी साउंड वैसी ही है जैसे उर्दू का हर्फ वाव देता है, यानी व व व। एग्जाम्पल्स इन इंग्लिश: वी, वैक्स, वैट, विन, वॉ, वे, वार्म, वूल, विल, वेस्ट, विश, वेल, वाइफ। ये तमाम वर्ड हैं जो स्टार्ट हो रहे हैं W से, और इनकी साउंड है व व व। अब हम ये देखेंगे कि अगर किसी इंग्लिश वर्ड के शुरू में ही W आ जाए, यानी ऐसे इंग्लिश के वर्ड जो स्टार्ट हो रहे हैं W से, तो फिर क्या होता है? सम टाइम ये कोई साउंड नहीं देता, यानी वो स्टार्ट तो हो रहे हैं W से, लेकिन वो W साउंड कोई नहीं देता, वो साइलेंट रहता है। तो इसकी एग्जाम्पल पे ज़रा गौर करें। हु, हुज, whom, wrong, writ, rap, right, wrestler, wrench, wrote। आपने गौर किया कि ये जितने भी वर्ड हैं स्टार्ट हो रहे हैं W से, लेकिन W साउंड कोई नहीं दे रहा, बल्कि साइलेंट होता है। अब हम ये देखेंगे कि अगर किसी इंग्लिश वर्ड के दरमियान में आ जाए W, यानी ना स्टार्ट में आ रहा हो ना एंड में, बल्कि दरमियान में एनीवेयर आ जाए, तो फिर ये कौन सी साउंड देता है? तो ये उर्दू के हर्फ वाव की साउंड देता है, यानी व व व। एग्जाम्पल्स: स्विम, स्विट्जरलैंड, अवे, अवेक, बीवेयर, स्विंग, स्वान, स्वीपर, स्वेट। तो आपने देखा कि ये दरमियान में आ रहा है और इसकी साउंड व व व की तरह है। अब हम ये देखेंगे कि अगर W किसी इंग्लिश वर्ड के आखिर में आ जाए, यानी वर्ड एंड हो रहा हो W से, तो उसकी साउंड इंग्लिश के हर्फ O की तरह होती है, यानी ओ ओ, जैसे O की अपनी साउंड है, ओ ओ ओ। एग्जाम्पल्स जैसे काओ, नाउ, अलाउ, शो, एरो, फ्यू, ड्यू, न्यू, नाउ, रो, स्लो, हाउ। तो ये ओ की आवाज़ आती है। और इनमें से बाज़ ऐसे वर्ड भी हैं जिनमें ऊ की आवाज़ आती है, जैसे फ्यू तो ऊ की आवाज़ आ रही है, ड्यू में ऊ की आवाज़ आ रही है, न्यू में ऊ की आवाज़ आ रही है। तो एंडिंग साउंड इसकी ओ या ऊ की तरह है। लिंक फॉर द प्ले लिस्ट इज गिवन इन द डिस्क्रिप्शन। ज़रूर प्ले लिस्ट इसको चेक करें, इसको क्लिक करें, वॉच करें, ताकि आपको
एक एक चीज़ समझ में आ जाए। थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग माय वीडियो।